बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूवर, आप खैरियत से हैं? मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ कायम रखे। आज का प्रोग्राम मेरे दोस्तों बलगम की वजूहात पर हैं। बलगम क्यों होती है, इसके कुछ घरेलू नुस्खाजात आपकी खिदमत में आज़ा करूँगा। तो सबसे पहले जो मेन मसला है वो आज़मे के निज़ाम की ख़राबी की वजह से, मुरगन खाने की वजह से मैदे में तेज़ाबियत बढ़ जाती है, जिससे बलगम बनना शुरू हो जाती है। इसके अलावा मेरे दोस्तों फेफड़ों में अगर ख़राश हो, पानी पड़ गया हो, तो इससे भी बलगम बनती है। तो मेन वजह जो बलगम की है वो सिगरेट नोशी है। सबसे ज़्यादा फेफड़े इसी से मुतासर होते हैं। तो जो लोग इसकी शिद्दत में कमी लाना चाहते हैं, या तो उन्हें सिगरेट नोशी मुकम्मल तर्क करनी चाहिए, या फिर उसमें कमी ज़रूर लानी चाहिए, वरना ये तकलीफ़ उनकी बढ़ते बढ़ते दमे तक पहुंच जाएगी या मज़ीद भी बढ़ सकती है। तो इनके बहुत से घरेलू इलाज हो सकते हैं, जिनमें चंद आपके सामने बयान करने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले मेरे दोस्तों, बलगम होने की सूरत में आप कैफ़ीन के इस्तेमाल में कमी करें, यानी चाय के इस्तेमाल आप ना करें। तो चाय के इस्तेमाल से बलगम में यानी बढ़ोतरी होती है, उसमें मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है। और चाय के इस्तेमाल से पानी की कमी होने की वजह से बलगम की ज़्यादती हो जाती है। तो इसके लिए फ़ायदेमंद चीज़ जो है वह गाजर का जूस है, आप इस्तेमाल करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें बलगम में। इसके अलावा पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। पानी कुदरत का ऐसा अनमोल तोहफ़ा है, इंसानी ज़िंदगी का अहम जुज़ भी है। अलबत्ता पानी का इस्तेमाल बलगम को ये नरम करेगी, उसके गाढ़ेपन को ख़त्म करती है, नरम करेगी। तो पानी का इस्तेमाल उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा आप शहद इस्तेमाल करें, शहद के साथ बेकिंग सोडा भी इस्तेमाल करें। इसका तरीक़ाकार ये है कि बेकिंग सोडा आप ले लें आधा चम्मच, 1 चम्मच शहद का ले लें, 1 गिलास पानी में आप नीम गर्म पानी में मिलाकर आप उसे पिएँ। इससे उसकी शिद्दत जो है, उसका गाढ़ापन जो है वो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा। 2-3 खुराकों से ही आपको इंशाल्लाह फाका होगा। इसके अलावा मेरे दोस्तों गर्म पानी से आप गुस्ल करें, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। तेज़ाबियत वाली जितनी चीज़ें हैं आप उन्हें इस्तेमाल न करें, मुरगन चीज़ें इस्तेमाल न करें। इसके अलावा आप हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी भी आप पानी में डालें, शायद भी 1 चम्मच डाल लें, आधा चम्मच आप हल्दी डाल लें पानी के गिलास में, नीम गर्म पानी हो तो आप पिएँ, उससे बलगम इंशाल्लाह ख़त्म होगी, कम होगी। तो इसके अलावा एक और भी बड़ी ख़ास चीज़ है कि सोने के लिए तकिए का इस्तेमाल करें। आप जब भी सोते हुए इंसान का चेहरा, सर थोड़ा सा ऊंचा रहे तो उससे बलगम यानी उसमें कमी वाक़ होती रहती है। अगर बग़ैर सराहने के जिन लोगों की आदत बनी हुई है, तो ये आदत भी बलगम बढ़ने का सबब हो सकती है। तो ये चंद टोटके थे। एक तो आप चाय का इस्तेमाल न करें, चाय के इस्तेमाल से पानी की कमी हो जाएगी, जिससे बलगम शदीद हो जाती है। इसके अलावा आप यानी सोडा, बेकिंग सोडा जिसे कहते हैं, और शहद, इसको मिलाकर आप पानी में हल करके इस्तेमाल करें गर्म पानी में। इसके अलावा जो है ये गाजर का जूस इसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करना जो है बलगम को नरम करता है। इसके अलावा आपने गर्म पानी से ज़्यादा नहाना है। तो मसालेदार चीज़ों को इस्तेमाल करने की वजह से अक्सर अफराद को तेज़ाबियत और सीने की जलन और मैदे के मसाइल की वजह से बलगम बन जाती है। तो मेरे दोस्तों, आप अपनी सेहत का भी ख्याल रखें, और इन टोटकों को भी साथ, जो सस्ते और आसान तरीन भी हैं, तकिए के इस्तेमाल ख़ास तौर पर आपसे मैंने जो कहा, कुछ लोगों की आदत होती है बग़ैर तकिए के सोते हैं, तो उनकी ये आदत भी बलगम बनने का सबब बन सकती है। तो मेरे दोस्तों, आपकी खिदमत में ये प्रोग्राम पेश कर रहा हूँ। तो आप दोस्तों से गुजारिश है, वैसे मेरी आदत नहीं है, अलबत्ता ये गुजारिश ये है कि आप प्रोग्राम अगर आपको अच्छा लगे तो आप उसे पसंद करते हैं
तो आपके लाइक्स, आपके शेयर और आपके सब्सक्राइब इंशाल्लाह मेरे तक पहुंचते हैं। और कुछ दोस्त करम फरमा कमेंट्स भी करते हैं और कुछ लोगों ने प्रोग्राम कुछ करने को कहे हैं। तो इंशाल्लाह जैसे जैसे वो तरतीब के लिहाज से आते रहेंगे तो इंशाल्लाह आपकी खिदमत में पेश करूँगा। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश होती है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे और सस्ते और आसान इलाज हो। और पंसार के आइटम के लिहाज से, क्योंकि पंसार की दुकानें हर शहर में मौजूद होती हैं, तो अपने तौर पर भी आप हल्के तौर पर अगर आप इस्तेमाल इन चीज़ों को करना चाहें तो इसमें कोई मुश्किल नहीं है। अलबत्ता अगर ज़्यादा सीरियस मरीज़ हों तो उनको डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है। डॉक्टर को दिखाएं, हकीम को दिखाएं, जो भी आपके करीब पड़ता है। तो आज का प्रोग्राम इतना ही था। इंशाल्लाह किसी और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।